असम के एक छोटे से गांव में हर साल एक ही रात को सैकड़ों पक्षी आसमान से गिरकर मर जाते हैं और किसी को नहीं पता क्यों। जगह का नाम है जतिंगा। ये सिलसिला 100 साल से ज़्यादा पुराना है। सितंबर से नवंबर के बीच अंधेरी रातों में पक्षी खुद ज़मीन की तरफ उड़ते हैं, जैसे कोई उन्हें बुला रहा हो। वैज्ञानिकों ने कहा यह फॉग और लाइट की वजह से होता है, लेकिन यही घटना सिर्फ 1 किलोमीटर की पट्टी में होती है, बाकी पूरे असम में नहीं। क्यों? कुछ साइंटिस्ट मानते हैं यहाँ की ज़मीन में मैग्नेटिक अनोमली है जो पक्षियों का नेविगेशन सिस्टम तोड़ देती है, लेकिन अभी तक कोई प्रूफ नहीं। जतिंगा, असम। रहस्य आज भी बरकरार है।